हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू ट्रिक बाबा पाटिल जी। आज हम जानेंगे कि हमारे मोबाइल में अलग अलग पर्सन के लिए रिंगटोन कैसे डालें। वो हम देखते हैं अगले 1 मिनट में। प्लीज़ आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कीजिए। ट्रिक फॉलो। वेलकम टू ट्रिक बाबा पाटिल जी। ठीक है, वीडियो शुरू करते हैं। जस्ट अ मिनट। हमको जिसकी रिंगटोन चेंज करनी है उसे हम पहले सिलेक्ट करेंगे। जैसे हमको मेरे पापा जी की रिंगटोन चेंज करनी है तो हम उस पर जाएंगे। ये जाते ही 3 लाइन पर क्लिक करेंगे। 3 लाइन पर करते ही सेट रिंगटोन का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। जैसे ही ऑप्शन आ जाए, पहले तो ये रिकमेंडेड रिंगटोन आएंगे। रिकमेंडेड रिंगटोन के बाद हमें डिवाइस की लगाना है तो ऑन द डिवाइस जाएंगे। ऑन द डिवाइस के बाद हमें बहुत सारी रिंगटोन हमारे पास अभी अवेलेबल है। जैसे हमारे पास एक रिंगटोन है, जैसे ये लगाते हैं हम। उसके ये हमारे पास बाबा जी वाली क्लिक करके रिंगटोन सेट हो जाएगी। फिर ये आप बाहर आ जाइएगा। बाहर आने के बाद ये रिंगटोन सेट हो चुकी है। अब आपका फ़ोन जब भी आएगा ये रिंगटोन आपको मिलेगी। धन्यवाद।